नमस्कार दोस्तों, आप मेरे पास जो ए वाला मशीन देख रहे हो, ए वाला मशीन मैंने पहले भी रिपेयर कर चुका दोस्तों। क्योंकि दोस्तों इसके अंदर दोस्तों 44 का एम्पलीफायर बोर्ड था, तो वो बोर्ड का हमारा दोनों आईसी शॉर्ट हो चुका था। इसके जगह पर दोस्तों इसके अंदर जो हमारा 62-83 एम्पलीफायर जो बोर्ड होता है दोस्तों, वही बोर्ड को हम इंस्टॉल किया और इसको हम कस्टमर को हमने दे दिया। कस्टमर को देने के बाद दोस्तों 2 दिन ये ठीक ठाक चला। उसके बाद दोस्तों इसके अंदर जो हमारा साउंड का प्रॉब्लम है, ये साउंड का प्रॉब्लम आ गया। क्योंकि दोस्तों इसके अंदर जो हमारा स्पीकर कनेक्ट करते हैं, इसका जो साउंड था, ये साउंड बहुत ही स्लो हो चुका था दोस्तों। और दोस्तों मैंने के लेके आया मकान पे, और मकान पर लेके आया दोस्तों, इसके अंदर सब कुछ टेस्टिंग किया, सब कुछ ठीक ठाक है। तो दोस्तों मेरे को जो डाउट लगा, जो ए वाला हमारा आईसी हमारा शॉर्ट हो चुका है। क्योंकि दोस्तों मैं जैसे इसको ऑन करता हूँ तो इसका जो बोर्ड है, ये बोर्ड को मैंने ऑन करता हूँ तो स्लो साउंड आता है। दोस्तों मैंने क्या किया, इसका जो आर्म को ये बोर्ड को मैं जैसे टच करता तो ए वाला पे हमारा साउंड जो अच्छा हो जाता, साउंड बढ़ जाता। तो दोस्तों क्या किया, दोस्तों इसके अंदर जो हमारा आईसी का बोर्ड होता है, ये बोर्ड के अंदर मैंने पूरा जो हमारे रीसोल्डरिंग किया। और मैं जैसे इसको रीसोल्डरिंग किया और रीसोल्डरिंग करने के बाद दोस्तों ये जो हमारा प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो चुका था। और दोस्तों अगर आपके भी इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो ज़रूर इसका जो बोर्ड है, ये बोर्ड को आपको रीसोल्डरिंग करने के बाद आपको एक बार देखना पड़ेगा। दोस्तों ये जानकारी आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करना, और चैनल पर नए हैं तो चैनल का जरूर सब्सक्राइब करना इस तरह का वीडियो रोज़ पाने के लिए। तो चलिए मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में।